मेरा नाम सीमा है। मैं बराड़े से में रहने वाली हूँ। मैंने वैदिक का प्रोडक्ट अपनी सास के लिए मंगाया था। इनको कुछ प्रॉब्लम थी और इनकी प्रोडक्ट खाने से प्रॉब्लम ठीक हुई है। ये आपको बताएंगी इनको क्या प्रॉब्लम थी और क्या ठीक हुआ है। जी, मेरे को ये खाने से बहुत बहुत फ़ायदा मिला है। ना मेरे गुड्डे में दर्द था, ये भी मेरा ठीक हो गया। तो बाकी सांस सा चढ़ा था, वो भी ठीक हो गया।